हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ प्रीत। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज मैं बनाऊँगी जिंजर कप कैंडी। जिंजर कप कैंडी बनाने के लिए हमने ले ली है ये 2 चम्मच ब्राउन शुगर। इधर मैंने ले लिया है अदरक का रस जो मैंने कद्दूकस करके निकाल लिया है। इधर मैंने लिया हुआ है आधा नींबू। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं जिंजर कप कैंडी बनाना। इधर मैंने ले लिया है एक पैन। गैस को कर लेते हैं ऑन। गैस को ऑन कर लिया है मैंने। अब मैं डाल लेती हूँ उसमें शुगर जो मैंने लिया हुआ है। 4 चम्मच मैं इसमें पानी ऐड कर लूँगी। ये देखिए चीनी अब पिघल चुकी है, तो मैं इसमें ऐड कर लूँगी ये अदरक का रस और साथ ही साथ हम कर लेते हैं इसमें नींबू का रस ऐड। अब इन तीनों चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए इसमें बबल्स आने स्टार्ट हो चुके हैं। नींबू का रस हम इसलिए ऐड करते हैं इसमें, उससे कैंडी में खट्टा मीठा फ्लेवर आएगा। हमारी तीनों चीज़ों का सिरप अब गाढ़ा हो चुका है, तो मैं इसमें 1 पिंच के करीब काली मिर्च पाउडर ऐड कर लूँगी। काली मिर्च पाउडर मैंने इसमें ऐड कर लिया है। अब मैं गैस को ऑफ कर दूँगी बटर पेपर। अब हम इस सिरप की एक ड्रॉप इसमें डाल लेंगे। इस तरह से हम सारी कैंडी बना लेंगे और मैं इस पर थोड़ा सा शुगर पाउडर स्प्रिंकल कर लूँगी इन सब कैंडी पे। ये देखिए मैंने शुगर पाउडर इस पर स्प्रिंकल कर लिया है। ये देखिए हमारी जिंजर कैंडी बनके रेडी है। आधे घंटे बाद मैंने इसे फ्रीज़र में से निकाल लिया है। अब ये पूरी तरह से सेट हो चुकी है। ये कैंडी बड़ों से लेके छोटों को भी खांसी में बहुत आराम पहुंचाएगी। और इस कैंडी को आप एयरटाइट डब्बे में भी रख सकते हैं। ये कई महीने तक चल जाएगी, पर हम इसको बंद करके डब्बे में फ्रिज में ही रखेंगे, वरना ये गर्मी में मेल्ट हो जाएगी। तो कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी? प्लीज़ मुझे लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।